لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين تمام قسم کی تعریفیں و بڑائی و کبریائی و عظمت و مجد اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی مالک ہے حقیقی خالق ہے حقیقی مدبر ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تعالی نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں ان مبارک چہروں کے ساتھ ان مبارک موضوعات کے ساتھ جمع کیا ہے اسی طرح جنات الفردوس میں جمع کریں آمین یا رب العالمین کل کی مجلس کے آخری حصے میں ہم نے ایک واقعے کی طرف اشارہ کیا میرے دوستو یہ واقعہ 1940/2 کا ہے 1940/2 میں ایک کشتی نکلتی ہے میڈاگاسکر کے جنوبی علاقے میں ایک جزیرہ پڑتا ہے جسے کہا جاتا ہے ریونین اس جزیرے سے ایک کشتی نکلتی ہے میڈاگاسکر ہوتے ہوئے افریقہ ہوتے ہوئے سیدھے یمن پہنچتی ہے جیسے اس زمانے میں طریقہ تھا کہ کشتیاں راستے میں رکا کرتی اور وہ سفر کرتی سواحل میں ساحلوں میں تاکہ جب بھی ضرورت پڑے تو ساحل میں اتر جائے اور دوسرے نان و نقفہ اور پیٹرول اور دوسرے ضروریات سے انہیں حالات درست آ جائیں انہیں حاصل کر لیں تو ایک کشتی میرے دوستو یمن کے ایک بندرگاہ میں رکتی ہے اس بندرگاہ کا نام ہے کنتمبا یہ بندرگاہ میں جیسے ایک کشتی رکتی ہے تو کشتی سے بعض لوگ اتر کے بستی میں داخل ہو کے سیری کرتے ہیں جیسے اس زمانے کے لوگوں کا طریقہ تھا جب بعض لوگ کشتی میں داخل ہوئے تو ان کے اوسان خطا ہو گئے بہت خوش بھی ہوئے بہت پریشان بھی دوڑ کر جا کر اس علاقے کے امیر جن کا نام تھا الادھل انہیں کہتے ہیں کہ کشتی کے اندر ایک بہت بڑی شخصیت ہے جو کئی مدت سے اچانک غائب ہو گئی ایک طویل مدت سے اچانک ایک شخصیت جو بہت بڑی شخصیت تھی مجاہد تھے بہت بڑے اللہ والے تھے جنہوں نے اسپین اور فرانس اور برٹین کی راتوں کی نینیں اڑا دی تھی وہ شخصیت اس جہاز کے اندر ہے یہ خبر اس علاقے کے امیر کو ملتی ہے فوراً وہ جا کر ان کی زیارت کرتے ہیں جب انہیں دیکھتے ہیں تو ان کے آنکھوں میں آنسو نکل آتے ہیں کہتے ہیں کہ ایک علاقے کا امیر جو بہت بڑی لشکر تیار کیا تھا ہسپانیہ اور فرانس جیسے بڑے بڑے علاقوں کو اس نے پریشان کر دیا آج اس کی حالت یہ ہے کہ کشتی میں اس کے دونوں ہاتھوں کو باندھ دیا گیا ہے پیروں کو باندھ دیا گیا ہے چہرے میں ایک مدت کی تھکان ہے اور چہرہ پیلا پڑا ہوا ہے سر جھکا ہوا ہے اور ہاتھوں میں زنجیروں کی نشان یہ دیکھ کر ادھل کے آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں اور وہ فوراً کشتی سے نکلتے ہیں اور کشتی اس کے بعد وہاں سے نکل جاتی ہے میرے دوستو یہ ادھل جیسے نکلتے ہیں اپنے طرف سے ایک خط لکھتے ہیں خط لکھا جاتا ہے میرے دوستو اس زمانے کے ایک بہت بڑے فلسطینی ایک تنظیم کے بڑے تھے جن کا نام محمد الطاہر تھا انہیں خط لکھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ خط میں ایک عظیم شخصیت ہے جو ایک طویل مدت تک غائب ہو چکی تھی اور انہیں فرانس کے لوگوں نے اچانک انہیں کڈنیپ کر لیا تھا اور کڈنیپ کر کے انہیں ریونین نامی ایک آئی لینڈ میں انہیں رکھ دیا تھا اور وہاں ایک مدت تک رہے اور اس کے بعد 21 سال کے بعد یہ شخصیت کنتمبا کے بندرگاہ میں نمودار ہوئی اور ضرورت اس بات کی ہے کہ انہیں بچا لیا جائے یہ میرے دوستو خط انہیں ملتا ہے جیسے ادھل نے خط لکھا محمد طاہر کو اور محمد طاہر نے اس وقت کے مصر کے بڑے با
बादशाह जिनका नाम था फारूक, उस्मानी बादशाह थे, एक मुद्दत तक उस्मानी सल्तनत में थे और उसके बाद वो मुस्तकिल होकर उनकी अलग सल्तनत हो गई। मोहम्मद मलिक अल फारूक नाम था उन्हें उनका। तो ये मोहम्मद ताहिर ने मलिक फारूक इसलिए खत लिखा कि ये कश्ती यमन से निकलने के बाद सीधे काहिरा पहुंचेगी, उस जमाने का रूट था, वैसे ही जाया करते थे। तो चाहते थे कि काहिरा में इन्हें बचा लिया जाए, कैरो में इन्हें बचा लिया जाए, तो इसलिए अल फारूक को खत लिखा गया और अल फारूक वहां से फौरन एक दूसरे उस इलाके के जहां ये बंदरगाह था उस इलाके के बड़े को खत लिखते हैं जिनका नाम था अब्दुर्रहमान अल अज़्ज़ाम। कहते हैं कि इस कश्ती में जो शख्सियत है उनका नाम है मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी। मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी शायद हम में से कोई नहीं जानता। मेरे दोस्तों बहुत सारी ऐसी शख्सियतें गुजरी जिन्हें हम नहीं जानते, जिन्होंने इस्लाम के लिए सब कुछ किया, जिन्होंने इस्लाम के लिए अपनी जिंदगी तश दी, अपना खून और पसीना ये किया, और मेरे दोस्तों इन्होंने क्या क्या नहीं कुर्बानी दी। तो ये उन शख्सियतों में एक शख्सियत है मेरे दोस्तों, उनका नाम है मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी। तो जैसे ही बादशाह का हुक्म हुआ तो अब्दुल अजीज अल अज़्ज़ाम उस इलाके के जो बड़े थे वो फौरन कश्ती में दाखिल होते हैं और कश्ती का कैप्टन जो फ्रेंच था उसे गुफ्तगू करते हुए ये कहते हैं कि हम चाहते हैं कि जो बड़ी शख्सियत आई है ये मिस्र में उतर जाए और थोड़ी देर के लिए उनकी जियाफत की जाए और उसके बाद वापस हम उन्हें कर देंगे। तो बड़ी मुश्किल से कैप्टन को मनवाया और कैप्टन भी मान लेता है। और जैसे ही मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी को काहिरा में उतारा जाता है और उतार के इन्हें बादशाह के पैलेस में पहुंचाया जाता है तो फौरन कप्तान को यह कहा जाता है कि अब गाड़ी जाएगी लेकिन उसमें मोहम्मद बिन अब्दुल करीम खत्ताबी नहीं होंगे, अब एक कश्ती आगे बढ़ाइए, मोहम्मद बिन अब्दुल करीम को हम वापस नहीं करने वाले हैं। वजह उसकी ये कि इन्हें जब उठाया गया, जब इन्हें किडनैप किया गया तो वो भी इसी तरीके से किया गया, बगैर किसी इजाजत के अचानक इन्हें रफू चक्कर कर लिया गया, अचानक इन्हें रूपोश कर लिया गया और उन्हें लेकर जाकर एक जजीरे में डाल दिए। तो मिस्र के बादशाह ने फ्रेंच एम्बेसी से कहा कि हम भी वापस करने वाले नहीं है, जैसे तुम लोगों ने चुराया आज हमने चुरा लिए। अगरचे के फ्रेंच और दूसरे जो यूरोपियन कंट्रीज थे उनकी बहुत चलती थी लेकिन इस बार फारूक ने सबात कदमी का मुजाहरा किया और उसके बाद उन्होंने आखिरकार मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी को मिस्र में रोक लिया। मेरे दोस्तों ये मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी आखिर इस अहमियत के हामिल क्यों, आप पूरे दास्तान सुने, कैसे कैसे अमीर दौड़े और कैसे लोगों के माथों में पसीना आ गया, कैसे वो चाको चौबंद हुए, खतूत लिखे, आखिरकार मिस्र के बादशाह ने इतना बड़ा रिस्क लिया, रिस्क लेके फ्रेंच जैसे एम्बेसी से मुखालफत की और आखिरकार उन्हें बचा लिए, ये कौन थे मेरे दोस्त, आखिर इनका क्या कारनामा था, ये जानने के लिए हम सीधे जाएंगे मोरक्को। मोरक्को मेरे दोस्तों ये बिल्कुल स्पेन के नीचे का इलाका है, आप मैप देखें जरूर ना, हम मुसलमान मैप देखते नहीं है, जबकि सबसे पहले मैप बनाने वाले हम मुसलमान, सबसे पहले दुनिया को मैप सिखाने वाले, मैप ऐसा होता है ये बताने वाले मेरे दोस्त हम मुसलमान हैं, मुसलमानों ने मैप बनाया, तो मैप हमको देखना चाहिए और ये भी जान लेना चाहिए कि जितना भी मैप है वहां सब मुसलमानों की हुकूमत थी, दुनिया का कोई ऐसा हिस्सा नहीं जहां मुसलमानों की हुकूमत ना थी हो, हर इलाके में मेरे दोस्तों मुसलमानों की हुकूमत थी। आप ताज्जुब करेंगे इंशाल्लाह आने वाली मजालिस में आप देखेंगे कि मुसलमान कितनी दूर तक पहुंच गए और कहां तक उनकी हुकूमत थी और किस दूर तक, दुनिया का कोई ऐसा कबीला नहीं, कोई ऐसा ट्राइब नहीं मेरे दोस्तों जो मुसलमान नहीं हुआ है ना। आप इधर चले जाइए साउथ में, आप नॉर्थ में चले जाइए, वेस्ट में चले जाइए, ईस्ट में चले जाइए, दूर रिमोट आइलैंड चले जाइए, रिमोट इलाके चले जाइए, अफ्रीका के जंगलों में चले जाइए, आपको ना कि सिर्फ मुसलमान मिलेंगे बल्कि आपको उधर मस्जिदें मिलेंगी, मदरसे मिलेंगे, मस्जिदें मिलेंगी, मदरसे मिलेंगे। मेरे दोस्तों अफ्रीका के अंदर हम करीब एक बहुत बड़े दाई गुजरे जिनका नाम अब्दुर्रहमान बिन सुमित, बहुत बड़े दाई गुजरे थे, इन्होंने बहुत सारा काम किया था, तकरीबन 1,00,000 मस्जिदें अफ्रीका में इन्होंने बनाई। वो एक वाकये में कहते हैं कि मैं मडागास्कर गया, मडागास्कर मेरे दोस्तों दुनिया का समझिए कि एक रिमोट एरिया है, बिल्कुल दूर, वहां दावत करते हुए पहुंचा और मैंने उधर बास कबायल से मुलाकात की और मैंने उनके सामने इस्लाम पेश किया और वो लोग मेरी बात सुनकर बहुत सारे सवाल किए और आखिरकार उन्होंने बुत परस्ती छोड़ दी और वो मुसलमान हो गए।
और उसके बाद ये कहते हैं कि ये कबीला जो था अगरचे के बुतपरस्त था, अगरचे के गैरुल्लाह की इबादत करता था, लेकिन ये ही गैरुल्लाह था जिसकी ये इबादत करते थे, जिसकी ये इबादत करते थे। इनके पास लकड़े का एक स्क्वायर डब्बा था, लकड़े का एक स्क्वायर डब्बा था जो जिसे इन्होंने लकड़ियों में बना रखा था। इसके पास आते और इस लकड़े के पास रुकते, यहाँ पर चढ़ावे चढ़ाते और अपने पूरे फेस्टिवल्स यहाँ करते। ट्राइब पीपल हैं, जंगलों में रहने वाले हैं, इधर आके चढ़ावे चढ़ाते हैं और सब कुछ इसी लकड़े के आसपास करते हैं, इसी लकड़े के आसपास करते हैं। और उसके बाद जब भी उनसे पूछा जाता तो कहते कि हमारे आबा व अजदाद भी यही करते थे, उन्हें यही मालूम था, यही किया करते थे। तो अब्दुर्रहमान बिन सुमैद कहते हैं कि मैं जब तहकीक करते गया, कबाइल के बड़े लोगों से गुफ्तगू की, तो बड़े लोग ये कहते थे कि हमारे आबा व अजदाद कश्ती में बैठकर ये जो डिब्बा है इसके असल जगह को जाया करते थे, कश्ती में बैठकर ये जो डिब्बा है उसके असल जगह जाया करते थे, वहां जाकर इस डिब्बे की इबादत करके आया करते थे। तो मजीद तहकीक करने पर अब्दुर्रहमान बिन सुमैद हो गई, अब्दुर्रहमान बिन सुमैद को यह बात मालूम हो गई कि ये डिब्बा मेरे दोस्तों कोई दूसरी चीज नहीं है बल्कि ये डिब्बा काबा है, ये डिब्बा काबा था और ये जो कबीले के जो आबा व अजदाद थे वो बाकायदा कश्तियों में बैठकर काबे का सफर करते, हज करते थे। तब इसे बात मालूम हुई कि ये कश्ती के आबा व अजदाद, ये जो इलाके के आबा व अजदाद, ये ट्राइब लोगों के आबा व अजदाद मुसलमान थे। जबकि अब्दुर्रहमान बिन सुमैद कहते हैं जब मैं उस इलाके को पहुंचा तो मैं समझ रहा था कि दुनिया का मैं पहला फर्द हूं, दुनिया का मैं पहला फर्द हूं जो इस इलाके में मैं पहुंचा हूं, दुनिया का पहला फर्द हूं मैं। लेकिन जब मैं वहां पहुंचा तो मुझे बात मालूम हुई कि नहीं नहीं, मुझसे पहले मेरे आबा व अजदाद, बल्कि उससे भी पहले ये कबीले के आबा व अजदाद मुसलमान हो चुके थे। तो आप तसव्वुर कर सकते हैं कि मुसलमान उस जमाने में कितना काम किए होंगे। एक रिमोट इलाका जहां पर लोग रहना मुश्किल, उस इलाके में पहुंचते हैं और देखते हैं कि वहां के आबा अजदाद मुसलमान थे। तो इसलिए मेरे दोस्तों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस यहां पर याद आती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मेरा जो ये दीन है, मेरा ये जो दीन है उस वक्त तक खत्म नहीं होगा जब तक कि दुनिया के हर इलाके में नहीं पहुंच जाए। दुनिया जहां कहीं भी इंसान रहते हैं, अगरचे कि वो झोपड़पट्टी में रहते हो, अगरचे कि वो इमारतों में रहते हो, जहां कहीं भी रहते हो, हर घर में ये इस्लाम दाखिल होगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेरे दोस्तों हदीस बिल्कुल सादिक आती है और ये सारी तारीख गवाही देती है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बिल्कुल सही है। तो मेडागास्कर जैसे एक रिमोट एरिया के अंदर जंगलों में एक कबीला रहता है और उनके आबा व अजदाद मुसलमान थे और बाद में इन्हें ईसाई बनाने की कोशिश की गई, जुल्म और जबरदस्ती का ईसाई बनाने की कोशिश की गई, उसके बावजूद वो लोग ईसाई नहीं बने। तो मेरे दोस्त से मालूम होता है कि मुसलमानों ने इस्लाम कितना दूर तक पहुंचा। तो मैं बता रहा था हम मोरक्को जाते हैं, मोरक्को मेरे दोस्तों ये स्पेन के बिल्कुल नीचे पड़ता है, बहुत ही अहम इलाका है, आज दुनिया का सबसे टूरिस्ट जो सबसे ज्यादा विजिट करते हैं वो ये इलाका है। अगरचे के इधर के मलामे, इधर के रहन सहन इस्लामी है लेकिन पूरे यूरोपियन ढंग में है, जबकि एक जमाने में यहां पर मुसलमान बहुत उरूज में थे। और आपने दौलतुल मुराबितीन के ताल्लुक से सुना, उनकी हुकूमत यही, दौलतुल मुराबितीन की हुकूमत यही इलाके में थी। तो ये इलाके में पहुंचते हैं मेरे दोस्तों, ये इलाके में आज भी दो बस्तियां हैं, आज भी मोरक्को के अंदर दो बस्तियां हैं, एक का नाम मलीला, दूसरे का नाम सत्ता। ये दो बस्तियां आज भी स्पेन के कब्जे में हैं, यहां पर आज भी स्पेन अपना डोमिनेशन रखा है। ये दो बस्तियां अगरचे के मोरक्को में हैं लेकिन स्पेन बस्तियां मानी जाती हैं, स्पेन की बस्तियां मानी जाती हैं, हस्पानी इलाके माने जाते हैं। तो ये दो बस्ती के दरमियान एक इलाका आबाद हुआ, बल्कि ये कहना ज्यादा दुरुस्त होगा एक इस्लामी हुकूमत कायम हुई। ये जो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी थे मेरे दोस्तों, इनकी खूबी यह है कि ये मामूली कबीले से ताल्लुक रखने के बावजूद इन्होंने एक ऐसी इस्लामी हुकूमत कायम की, जबकि उस्मानी सल्तनत खत्म हो रही थी, कहीं पर भी कोई इस्लामी हुकूमत नहीं थी। जहां कहीं भी इस्लामी हुकूमत थी पूरे अंग्रेज आ गए, हस्पानी आ गए, फ्रेंच आ गए, सबने अपना डोमिनेशन कायम कर लिया, मुसलमानों को मेरे दोस्तों कहीं का नहीं रखा। ऐसे मौके पर 1920 के आसपास ऐसे मौके पर मेरे दोस्तों यहां पर एक इस्लामी हुकूमत कायम हुई जो मुकम्मल 5 साल तक चली,
बहुत ताज्जुब की बात है, इसीलिए मैं इनका जिक्र कर रहा हूं खास तौर पर। किसी ने ऐसा नहीं किया। 5 साल के लिए बाकायदा एक इस्लामी हुकूमत कायम हुई, और ये हुकूमत मेरे दोस्तों आज के हिसाब से समझिए कि कोई से बड़ी थी, और इसमें 5 लाख अफराद हुआ करते थे। यहां पर बाकायदा इन्होंने मस्जिदें बनाई और हॉस्पिटल्स बनाए, एम्बेसी बनाई, और दूसरे इलाकों से कोया कि एक मुस्तकिल हुकूमत है, दूसरे हुकूमतों से ताल्लुकात कायम कर रही है। लेकिन ये हुकूमत मेरे दोस्तों सिर्फ 5 साल तक बाकी रही, 5 साल तक बाकी रही। आइए देखते हैं कि कैसे इस हुकूमत को इन्होंने कायम किया। ये मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी मेरे दोस्तों उसी इलाके के एक कबीले बर्बर से इनका ताल्लुक था। इनके वालिद का नाम था अब्दुल करीम अल खत्ताबी, जो बहुत बड़े आलिम थे, और इनके घर में 1883 में मोहम्मद पैदा होते हैं, जो आगे चल के मोहम्मद अल खत्ताबी के नाम से मशहूर हुए। ये जैसे पैदा हुए तो अपने इलाके में कुरान हिफ्ज किए, बचपन ही से दीनी तालीम में आगे आगे थे। इनके जौक और शौक को देखकर इनके वालिद ने एक टूनिशिया में एक यूनिवर्सिटी है, कराबीन यूनिवर्सिटी, वहां भेजते हैं। वहां जाकर ये दीनी तालीम हासिल करते हैं, फिक में महारत हासिल करते हैं, हदीस में महारत हासिल करते हैं, और एक 5 साल मुद्दत गुजारने के बाद वापस अपने गांव आते हैं। गांव जिसे मलीला कहा जाता है, वहां आए और आकर इनकी महारत देख के गांव वालों ने इन्हें, गांव मतलब बाकी टाउन था, बहुत सारे लोग थे वहां पहले से काजी थे, उनका इन्हें नायब बना दिया गया। इनकी महारत देखकर उन्हें नायब काजी बनाया गया, बल्कि उससे पहले मुदर्रिस थे, टीचर थे कुरान के, उसके बाद तरक्की करते गए तो वहां के नायब काजी हो गए। फिर चंद दिनों के बाद वहां के मेरे दोस्तों ये काजी बन जाते हैं, जब इनकी उम्र सिर्फ 30 पर 3 साल की रही। शुरू के 30 पर 3 साल इनके अमन अमान के थे, तालीम और लोगों को सिखाना इल्मे मैदान में थे, बड़ा ही अमन का दौर था इनका शुरू के 30 पर 3 साल। उसके बाद अचानक हुआ ये कि ये जो स्पाइन है, इसने चाहा कि इस बस्ती को कब्जा कर लें। मेरे दोस्तों 1906 में फ्रांस के अंदर पेरिस में एक बहुत बड़ी मीटिंग बुलाई गई, जिसमें 12 बड़े बड़े मुल्क थे, फ्रांस, स्पेन, जर्मनी, पोलैंड, इंग्लैंड, उसके बाद बड़ी बड़ी हुकूमतें थी, और इसमें सबसे पहली मर्तबा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका नजर आती है। 1906 में पहली मर्तबा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका दूसरे यूरोपियन कंट्रीज के साथ मिली हुई नजर आती है, जबकि इससे पहले तकरीबन 80 साल तक अमेरिका का प्रोग्राम मोनरो के नाम से एक ट्रीटी लिखी गई, जिसके रूह से अमेरिका ने कह दिया कि मैं किसी भी बस्ती के लड़ाई में दखल अंदाजी नहीं करूंगा, मेरी मुल्क अलग है, मैं अलग रहूंगा। अगर ये ट्रीटी आज कर ले तो बहुत फायदा होगा, है ना जी। हर चीज में अमेरिका घुसता है, हर चीज में दाखिल होता है, दो कोई लड़ ले तो तीसरा ये होता है, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर दो लड़ ले तो तीसरा शैतान आ जाता है। बिल्कुल ये अमेरिका ऐसा है कि अगर कोई दो लड़ ले तो तीसरा ये शैतान नमूदार हो जाता है, नाम लेता है कि इंसाफ करूंगा, नाम लेता है कि लिबर्टी, नाम लेता है डेवलपमेंट का, लेकिन चाहता मेरे दोस्तों तख्रीबकारी, चाहता कि अमन खत्म हो जाए, ये लड़ते रहे, लड़कर मेरे पास फैसले के लिए आए और मैं फैसला करूंगा। मेरे दोस्तों अमेरिका के निजाम देखकर मुझे जो है एक कलीला दिमना एक किताब है, उसमें एक वाकया है वो याद आ गया, जिसे मैं आमतौर पर जिक्र करता हूं। ये वाकया है एक शेर का, है ना, एक अच्छी किताब है जिसमें वो हिकमतें सुनाते हैं जानवरों के मुंह से, बहुत मशहूर हुई किताब, जिसे पंचतंत्रा कहते हैं, अरबी में उसका तर्जुमा हुआ कलीला दिमना के नाम से। इसमें एक वाकया है, वाकया ये है कि शेर जो है, शेर उसके इंसाफ के बारे में कहा गया, हुआ ये कि शेर के मातहत एक लोमड़ी थी, है ना, एक चीता था, या फिर जो है दूसरा जानवर समझिए, और उसके बाद एक जो है गेंडा समझिए, यानी 3 जानवर, शेर के अलावा 3 जानवर। तो शेर को भूख लगी, तो शेर ने इन तीनों से कहा कि जाओ जाकर मेरे लिए शिकार खेल लाओ, भूख लगी है मुझे। अलबत्ता जैसे ही ये हुक्म हुआ तो ये 3 जानवर दौड़ते हैं जाकर एक खरगोश को मारकर लाते हैं, लाकर शेर के सामने डाल देते हैं। अब शेर कहता है कि तुम लोगों ने मारा है, अब तुम ही फैसला करो किसे क्या मिलेगा, किसे क्या मिलेगा। वहां से चीता समझिए उठकर कहता है कि ये जो खरगोश है इसमें मैं एक पैर ले लेता हूं, मेरे साहब वो एक पैर ले लेंगे, और धड़ जो है दूसरे साहब ले लेंगे, और जो सिर का जो अहम हिस्सा है वो जहां पना शेर साहब के लिए। शेर ने कहा कि नहीं नहीं ठीक, इंसाफ ठीक नहीं, गुस्सा आया तो छलान लगाया, उसे जहां से मार दिया। शेर बोला कि ये मेरे साथ इंसाफ इंसाफ है, इंसाफ कर रहे हो तुम,
छलान लगाया, जिसने इंसाफ किया उसे मार दिया शेर। अब दो बाकी है, अब लोमड़ी थी तो खामोशी से देख रही थी, अब ये जो साहब है उनका दौर आया, शेर ने कहा कि आप बताओ कैसा फैसला कैसा करें, इंसाफ कैसे करें बताओ तुम। अबे साहब डरते हुए, ये जानवर साहब डरते हुए इन्होंने कहा कि देखो जहां तक खरगोश का मसला है इसे आधा कर लिया जाए, आधा जहां पना के खिदमत में पेश कर दिया जाए, और आधा जो है मैं आधा और मेरी जो लोमड़ी है हम दो आधा आधा खा लेंगे, आधा हिस्सा शेर के लिए। शेर बोला कि ये भी इंसाफ ठीक नहीं, गलत है, छलान लगाया और उस जानवर को भी उसने मार दिया। अब बाकी रही लोमड़ी, शेर लोमड़ी के सामने ठहर कर सामने खरगोश डाल के बोला कि बताओ इंसाफ कैसा है, क्या इंसाफ करें। तो लोमड़ी ने देखा दो लोगों के हशर कैसे हुए, है ना, दो लोगों ने कैसे अपना जान जो है बड़ी आसानी से दे दिया। अब होशियार थी, उसने कहा कि जहां तक खरगोश का मामला है ये जो दो पैर हैं वो जहां पना के लिए, ये दो पैर हैं जहां पनाने के लिए, जो आगे के दो पैर हैं वो भी जहां पना के लिए, अभी जो पेट का हिस्सा है ये भी जहां पना के लिए, अभी जो सर है ये हिस्सा भी जहां पना के लिए, ये पूरा खरगोश जहां पना के लिए। शेर ने कहा कि बहुत सही इंसाफ, शेर ने कहा कि ऐसे ही इंसाफ करना चाहिए, सारी दुनिया को मालूम हो जाना चाहिए कि लोमड़ी कैसे इंसाफ करती है, ऐसे इंसाफ करना चाहिए। मेरा दोस्तों बिल्कुल अमेरिका का यही तरीका है, ये ऐसे ही इंसाफ करे, इसके पास इंसाफ क्या है मतलब पूरा हो जाए, सारे लोगों को जमा करता है, यूएनओ ये बनाता है, बड़े बड़े फेडरेशन बनाता है, सारे मुल्क जमा होती हैं, पूरे तरक्की याफ्ता मुल्क जमा होते हैं और बैठकर फैसले के लिए जमा होते हैं, तो सबको चाहिए कि फैसला किसका दे, अमेरिका के हक में दे, अगर खिलाफ अगर कोई कर ले तो उसके लिए अमेरिका एक मुस्तकिल प्रोग्राम बनाता है, उसे कभी टेररिस्ट बनाता है, कभी उस पर जो है बैकआउट लागू करता है, कभी उस पर हमला करता है, कभी कहता है कि ये लोग बस्ती में जो है हमला कर रहे हैं, बस्ती वालों को भूखे प्यासे डाल रहे हैं, इंसाफ नहीं हो रहा है, ऐसे मुख्तलिफ किस्म के तोहमतें डालकर मेरे दोस्तों वो बस्ती में घुस बैठने की कोशिश करता है, उस बस्ती के रिसोर्सेस को अपनाने की कोशिश करता है, ये अमेरिका का तरीका है। तो 1906 में पहली मर्तबा अमेरिका ये 12 की फेहरिस्त में नजर आता है मेरे दोस्तों, ये 12 की फेहरिस्त में अमेरिका नजर आता है, इसने अपने प्रोग्राम को बदल लिया, जबकि इसका पहला प्रोग्राम ये था कि किसी बस्ती की लड़ाई में नहीं जाऊंगा, ये हमारा मुल्क अलग है हम अलग रहेंगे, लेकिन पहली मर्तबा यहां नजर आता है ये 12 मुल्क जमा होके 1906 में इन्होंने प्रोग्राम बनाया कि ये जो अफ्रीका का इलाका है, जो नॉर्थ अफ्रीका जो पूरे मुसलमानों का है, ये पूरे इलाके हम 12 बांट लेंगे, ये पूरे इलाके हम 12 बांट लेंगे, अलबत्ता अमेरिका बहुत दूर होने की वजह से इसमें हिस्सा ले नहीं पाया, लेकिन ये जो यूरोपियन मुल्कें जो दूसरी हैं, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी और उसके बाद इटली, ये सब ने कहा कि अब सिर्फ दरिया पार करना तो अफ्रीका है, ये पूरी बस्ती को लूट लेंगे, ये कहकर मेरे दोस्तों इंतहाई बदतर और खबीस तरीके पर इन्होंने प्रोग्राम बनाया। प्रोग्राम कैसे बनाया, कैसे बस्तियों को कब्जा करते थे, अगर किसी बस्ती में जाए शुरू के 100 किलोमीटर मिसाल के तौर पर जर्मनी उठा लेता, उसके बाद के 500 किलोमीटर फ्रांस उठा लेता, उसके बाद फिर 100 किलोमीटर फिर जर्मनी के लिए, इस तरीके से बस्तियों को तोड़ तोड़ के मेरे दोस्तों अफ्रीका के मुबारक बस्तियों को, शिमाली अफ्रीका को इन लोगों ने अपने अंदर तकसीम कर रखा था। तो सब आगे बढ़े, सब ने कब्जा किया, अब स्पेन एक बाकी रह गया था, वो चाहता था कि उसके हिस्से में ये सामने के इलाका, ये जो गांव का इलाका है उसके हिस्से में आ जाए, तो वो सबसे पहले मलीला में दाखिल हुआ जहां मोहम्मद बिन अब्दुल करीम खत्ताबी और उनके वाली साहब हुआ करते थे, सबसे पहले अचानक मिलिट्री दाखिल हुई, चाहे कि पूरे इलाके को कब्जा कर लें, और मुकाबला हुआ, पहले मर्तबा मुकाबला हुआ, ये हस्पानियों को ढकेला गया पीछे, फिर दूसरी मर्तबा मुकाबला हुआ तो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम और उनके वाली साहब को जेल में डाल दिया गया, और उसके बाद फिर उन्हें छोड़ दिया गया, फिर मुकाबला हुआ, और उसके बाद अब्दुल करीम अल खत्ताबी को मेरे दोस्तों इन लोगों ने असासिनेट कर दिया, उन्हें खत्म कर दिया बगैर किसी लोगों को मालूम कराए। उसके बाद मोहम्मद अल खत्ताबी उस इलाके के बड़े बन जाते हैं और उन्हें कई मर्तबा जेल में डाल दिया जाता है। इनके ताल्लुक से आता है कि जब भी ये जेल में रहते, जहीन आदमी थे, होशियार आदमी थे, कुरान हदीस इन्होंने पढ़ा रखा था, तफसीर के माहिर थे, तो ये चाहते थे किसी ना किसी तरीके से निकल जाए, हर बार इनकी कोशिश होती कि जेल से निकल जाए, एक मरतबा जेल से छलान लगाते हैं रस्सी के बलबोते पर, लेकिन रस्सी छोटी होती है तो ऊपर लटक रहे होते हैं, नीचे से आके फिर हस्पानी उन्हें उतार कर फिर जेल में डाल देते हैं। एक मुद्दत तक के यही होता रहा, आखिरकार वो अपने होशियारी के बुनियाद पर जेल से बचकर जाकर अपने कबीले में दाखिल हो जाते हैं मेरे दोस्तों, और उसके बाद ये वाकया है 1915 के आसपास का।
उसके बाद ये कबीले वालों को जमाते हैं, जमा करके एक मजबूत लश्कर तैयार करते हैं। ये वो जमाना था, वे चाहते थे कि दूसरे इलाकों से मदद दें। उस्मानिया सल्तनत को खत लिखे कि वो उधर से मदद भेजे, लेकिन सबकी हालत कैसी थी कि कोई मदद करने की ताकत नहीं रखता। बाजू में बहुत सारे इलाके नहीं, यहां तक मगरिब में जो नीचे के इलाके थे, जिस जहां ये रोबाट हुआ करते, रोबाट कहते हैं, रोबाट कैपिटल सिटी है, यहां खत लिखते हैं, लेकिन यहां पर फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच पूरे छाए हुए थे, कोई मदद करने के लिए तैयार नहीं है। ऐसी हालत में मेरे दोस्तों, सारी दुनिया से हटकर सिर्फ मेरे दोस्तों अब मोहम्मद अल खत्ताबी और उनके लश्कर वाले लड़ने के लिए तैयार होते हैं। और उसके बाद जब ये लश्कर तैयार कर लेते हैं, छुप छुप कर रीफ में रहते हैं, छुप छुप कर गांवों में रहते हैं, तो ये 12,000 की तादाद तैयार करते हैं। जैसे ही ये हस्पानियों को मालूम हो गया कि 12,000 का लश्कर तैयार हो गया है, तो वो लोग चाहे कि अब मजीद इन्हें छोड़ने से मुश्किल है, अब मजीद इन्हें छोड़ेंगे तो हो सकता है कि बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा करते हैं। तो ये 12,000 के मुकाबले में मेरे दोस्तों ये गए जाकर अपने इलाके से 60,000 के मजबूत लश्कर को लेकर आते हैं। अभी लश्कर ऐसा है कि इनके पास कश्तियां बहुत हैं, और पूरा लश्कर जैसे हम तारीख पढ़ते हुए आए, पढ़ पढ़कर हमको आदत हो गई है कि हमेशा मुसलमान लश्कर कम होते हैं, निहत्ते होते हैं, और इनके दुश्मन का लश्कर हमेशा मेरे दोस्तों मजबूत और बड़ा होता है। लेकिन मेरे दोस्तों अल्लाह का करना देखिए, मुसलमान सिर्फ उस वक्त जीतते हैं जब उनकी तादाद कम होती है। मुसलमान उस वक्त जीतते हैं जब उनकी तादाद कम होती है, जब इनके पास असलहा नहीं होते। गोया कि अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान है, अल्लाह मुसलमानों को देखकर कहता है कि मुसलमानों तुम अपनी ताकत के बलबोते पर मत लड़ो, तुम अपनी तादाद के गुरूर में मत आओ, ये असलहा और दूसरे वेपन्स पर भरोसा मत करो, क्योंकि तुम ऐसी कौम हो जो मुझे मानती हो, मेरी इबादत करती हो, मुझ पर तुम्हारा तवक्कुल है, मैं तुम्हें आजमाऊंगा और मुख्तलिफ मराहल में डालूंगा, उसके बाद जीत देने वाला मैं हूं। गोया कि अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान है मेरे दोस्तों। और सीरत में भी यही पढ़ते हैं, इस्लाम का जो सबसे पहला मारका जंगे बदर, फैसला कुन मारका कैसे पेश आया। मुसलमानों की तादाद सिर्फ 315 की थी और काफिर बहुत बड़ी तादाद में थे, लेकिन अल्लाह ने मुसलमानों को जीत दी। पूरी सीरत इसी पर गवाही है। और उसके बाद हम देखते हैं जंगे हुनैन के वाकया। जंगे हुनैन में मुसलमानों की तादाद कुफार से ज्यादा थी, कुफार से ज्यादा थी, लेकिन हार का मुंह देखना पड़ा मेरे दोस्तों, क्योंकि जब ये तादाद देखे, ये असलहा देखे, तुम नए जो मुसलमान थे उनके दिल में बात आ गई कि जब हम कम थे तो जीत लिए, अब इतनी बड़ी तादाद में क्यों नहीं जीतेंगे। तो अल्लाह ने उन्हें हराकर ये बता दिया कि देखो तादाद में, असलहा में, अपनी ताकत में भरोसा मत करो, भरोसा करो तो अल्लाह पर। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान में कहता है मेरे दोस्तों, ला तहिनू वला तहजनू व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन। ऐ मोमिनीन, तुम ना गम में पड़ो ना गमगीन हो जाओ, याद रखो तुम ऊपर रहोगे, तुम्हारे लिए जीत है, तुम सबके ऊपर होगे, अंतुमुल अअलौन सबके ऊपर तुम होगे, तुम्हारी बात सबसे ज्यादा चलेगी, तुम्हारा डोमिनेशन होगा, लेकिन शर्त यह है, इन कुंतुम मुमिनीन, शर्त यह है कि तुम्हारे दिल में वो पुख्ता ईमान हो, अल्लाह पर भरोसा हो। सबर सबर झेला जाएगा, सबर करना जरूरी है। तक्वा और सबर, ये दो हथियार हैं, इसे इस्तेमाल करो, इसे इस्तेमाल करो, यही सारी तारीख गवाही देती है मेरे दोस्तों। तो हुआ ये 60,000 की तादाद अस्पानिया से अचानक दाखिल हो गई मलीला के इलाके में और मुसलमानों से मुकाबला हो गया। अब भी 12,000 की जो तादाद थी, ये सब लड़ने की ताकत नहीं रखती थी, इसमें लड़ने वाले सिर्फ 3,000 थे मेरे दोस्तों, बकिया आम शहरी, आम बस्ती वाले, अगरचे कि उनके अंदर कोई ट्रेनिंग थी, लेकिन उसके बावजूद भी लड़ने वाले, घुड़सवार, हथियार उठाकर चलाने वाले, उनकी तादाद 3,000 के आसपास, उससे ज्यादा नहीं मेरे दोस्त। अब उसके बाद मारका शुरू होता है। अब मोहम्मद बिन अब्दुल करीम खत्ताबी पहले से जहीन आदमी, होशियार आदमी, और इस इलाके के जमीन के उतार चढ़ाव को जानते थे, तो ये ऐसा प्रोग्राम बनाए जो आगे चल के सारी दुनिया ने इस्तेमाल किया। उसे प्रोग्राम क्या है, जैसे वियतनाम में जब अमेरिका के खिलाफ वहां के लोगों ने लड़ा, तो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम खत्ताबी के प्रोग्राम्स को इख्तियार किया। क्या था कि जमीन के नीचे सुरंग बनाते थे, जमीन के नीचे सुरंग हुआ करते थे, और सुरंग में वहां वहां ओपनिंग्स होते थे, और जब भी जरूरत पड़ती तो उस ओपनिंग से निकल आते। तो बेहतरीन टैक्टिस है मेरे दोस्तों, यही टैक्टिस इस्तेमाल करते हैं फलस्तीन आज भी।
अब ये सुरंग इतनी दूर तक बनाते हैं कि वो खोते खोते सुरंग बनाते बनाते कुफार के इलाके में दाखिल हो जाते हैं, उतने तवील सुरंग बनाते हैं। तो ये सबसे पहले ये तरीका इंट्रोड्यूस करने वाले यही मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी हैं। मैं बताने भूलने से पहले बता देता हूं कि ये जो कम्युनिस्ट का जो बड़ा है जिसका नाम चीफारा, ये बहुत मशहूर आदमी है ना, ये रशिया के खिलाफ बहुत लड़ा, कम्युनिस्ट है। इसके चेहरे भी आप देखेंगे यहां पर भी, जो पार्टियां हैं वो इसका चेहरा दिखाते हैं, बाल बड़े होंगे, दाढ़ी होंगी, चेहरा गोरा रहेगा, उसके जो मूछें निकलाए होंगे। कम्युनिस्ट पार्टी का ये बहुत अहम आदमी है, इसने कम्युनिस्ट पार्टी के लिए सब कुछ किया था। बहरहाल इल्हादी अकीदा, लेकिन ये चीफारा कहता है कि मैं मेरे लड़ाई के पूरे तरीके मैं मेरे मास्टर से सीखा, और मेरे मास्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी है, मेरे मास्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी हैं। तो सारी दुनिया में जहां कहीं भी जुल्म हुआ तो लोगों ने जुल्म के खिलाफ जब ऐलान जंग किया तो तरीके मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी के इख्तियार किए। मेरे दोस्तों से मालूम हो जाना चाहिए कि इन्होंने कैसे कैसे चीजों को ईजाद किया और किस तरीके से कुफार का मुकाबला किया। अब देख रहे हैं 60,000 की तादाद आ रही है, अब लड़ने के लिए सिर्फ 3,000 लोग हैं, लड़ने के लिए तैयार हो रहे हैं सिर्फ 3,000 लोग, लेकिन जमीन के नक्शे से वाकिफ थे, जमीन के उतार चढ़ाव से वाकिफ थे, जहां पहाड़ है जहां पहाड़ नहीं वाकिफ थे। तो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ने अपने लश्कर को जमीन में भसा दिया। जब हस्पानिया आए 60,000 का लश्कर लेके, लड़ने के लिए सामने कोई नहीं है, ताज्जुब में हो गए। अब देखते ये हैं कि अचानक लोग जमीन से निकल रहे हैं, गोया के चूंटियां हैं जो जमीन से निकल रहे हैं, अचानक जमीन से निकलते हैं और अंधाधुंध गोलाबारी करते हैं, अंधाधुंध गोलाबारी, और लड़ाई चली एक हफ्ते तक, और ऐसे ही छुप जाते, अचानक निकलते, अचानक हमला होता। ये स्पेन के लोगों को समझ भी नहीं आया कि कैसे लड़े, वो ये समझते थे कि हम उतरेंगे तो सामने होंगे, अब ये गांव वाले हथियार मामूली घोड़े में सवार होंगे, और इनके पास जदीद असलिहा है, टेक्नोलॉजी नई टेक्नोलॉजी है, बड़े बड़े बम है, वो समझते थे कि थोड़ी देर में भस्म कर देंगे, लेकिन ऐसे नहीं हुआ, लेकिन ऐसे नहीं हुआ। ये जो 60,000 का जो लश्कर लेकर आया था उसका जनरल का नाम मेरे दोस्तों सिल्वेस्टर, वो जब आया स्पेन से तो उसने कहा कि हम मुसलमानों को 200 साल से मार रहे हैं, है ना, मार मार के मुसलमानों को हमने तोड़ दिया है, मुसलमानों को मारना हमको बहुत आता है। अब ये जब निकल रहा था तो ये कह रहा था कि मैं जा रहा हूं मोरक्को ताकि मेरे पैर को पोछ करा जाऊं, मेरे पैर में जो गलाजत लगी है इसे पोछ कराने के लिए मैं मोरक्को जा रहा हूं। इतने गुरूर और फखर से मेरे दोस्तों वो दाखिल हुआ, लेकिन जब मारका शुरू हुआ जंगे मैदान में ऐसी लड़ाई लड़ी गई कि लोगों के होश और हवास खत्म हो गए और 18,000 की तादाद को मार गिराए। 60,000 की तादाद में 18,000 हस्पानी खत्म कर दिए गए मेरे दोस्त मैदान में, और कहा जाता है कि एक 5,000 स्क्वायर फीट का इलाका सिर्फ लाशों से भरा हुआ था, ये पूरे लाशें हस्पानी की लाशें, ईसाइयों की लाशें, और 18,000 की तादाद को मार गिराते हैं, और उसके बाद 10,000 से ज्यादा लोगों को क्या करते हैं, अरेस्ट कर लेते हैं, अपने कब्जे में ले लेते हैं, और उसके बाद बकिया जो थे तितर बितर हो गए, कोई किधर भाग रहा है कोई किधर भाग रहा है, वापस अपने बस्ती को पहुंच रहे हैं जनरल के साथ सिर्फ 500 लोग। 60,000 की तादाद आई और समझते थे कि ये दुश्मन ये तो मामूली लोग हैं, समझते थे कि निकल जाएंगे, लेकिन अल्लाह का करना देखिए, मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी के टैक्टिक्स देखिए, ये आलिम मुफस्सिर मुहद्दिस और फकीह के जहन को देखिए कि इन्होंने कैसे प्रोग्राम बनाया और कैसे दुश्मनों को मार भगाया। मेरे दोस्तों ये मारका जिसे कहा जाता है मारकते अनवाल, और आप जाके स्पेन की हिस्ट्री में उठाकर पढ़िए, 1920 पर 1 या 1920 पर 2 में ये मारका पेश आया, जिसे आज भी स्पेन के लोग याद रखते हैं, आज भी स्पेन के लोग याद रखे हुए हैं, और पूरा स्पेन की तारीफ करता है। मेरे दोस्त अल खत्ताबी मशहूर है, बहुत सारे लोगों ने इनकी तारीफ में किताबें लिखी। एक अमेरिकन जर्नलिस्ट है जिसका नाम है सनशाइन, वो कहता है कि लड़ाई के मौके पर मैं जाके बाकायदा मुलाकात किया, जर्नलिस्ट हमें और मुझे इजाजत मिल गई, मैं जाके अब्दुल करीम मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी से मुलाकात किया, और वो उस वक्त एक सुरंग में थे, उनसे जाके मैंने मुलाकात की, उन्हें देखा, तो उन्हें देखकर मैं जितना टेंशन झेल रहा था कि रास्ते में सफर किया, मैं जो है सफर झेल कर मिलिट्री के दरमियान इस सुरंग में आके इनसे मुलाकात कर रहा हूं, मैं पसीना पसीना हो गया था और टेंशन से मुझे डर हो रहा था,
लेकिन मैं जब अब्दुल करीम मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी का चेहरा देखा तो मेरा पूरा टेंशन खत्म हो गया। ए साहब हंसते हुए रौनक चेहरे के साथ नमाज पढ़ रहे हैं, तस्बीह गिन रहे हैं, इस्तगफार कर रहे हैं, अमन और चैन से मेरे दोस्तों कहता है कि मैं उनसे गुफ्तगू कर रहा था, जब मैं उनसे गुफ्तगू कर रहा था ऐसे महसूस कर रहा था कि मैं कोई बीच में बैठकर चाय प्याली के साथ बड़े आराम से एक आदमी से गुफ्तगू कर रहा हूँ। इस तरीके से वो तारीफ करता है, मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी की तारीफ करता है। और उस जमाने में एक दूसरा फ्रेंच का बहुत बड़ा एक राइटर था, उसका नाम था ल्यूटी, वो लिखता है कि फ्रांस की तारीख में अगर किसी को हमने जुल्म किया, जिसे हम कहते हैं कि हमने उस पर जुल्म किया, तो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी, इन पर हमने बाकायदा जुल्म किया, वो बहुत अच्छे आदमी थे। तारीफ करता है मेरा दोस्त, आज भी ये इनके रिकॉर्ड्स मौजूद हैं। तो बहरहाल ये मारका लड़ा गया, 18,000 की तादाद को मार गिराते हैं, 10,000 से ज्यादा सिपाहियों को कब्जे में ले लेते हैं, और उसके बाद ये पूरी मिलिट्री डरकर भागती है, 5 साल तक वापस नहीं आती। तो जैसे ही चले गए तो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी ने इस पूरे इलाके को जमाया और पूरे कबाइल को जमाया और बाकायदा इस्लामिक कंट्री का ऐलान किया, 1920 पर 3 के आसपास बाकायदा ऐलान करते हैं कि ये इस्लामिक स्टेट है। और इस स्टेट का नाम था मेरे दोस्तों अल ममलकतुल रीफिया, गांव किंगडम, तर्जुमा करेंगे टाउन्स किंगडम के नाम से उन्होंने मशहूर किए, और गांव था। तो 5 साल के अंदर ऐसी तरक्की, आज भी इस इलाके में बड़े बड़े हाईवेज हैं, सब हाईवेज के नाम मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी, क्यों? क्योंकि कहते हैं कि रोड्स डालने वाले वही हैं, तो वो रोड से कनेक्ट किए, रोड्स डाले और हॉस्पिटल्स बनाए, मसाजिद बनाए, और उसके बाद तालीम का इंतजाम किया और बहुत बड़े ग्रुप्स को जमा किए और दूसरे ममालिक को भेजे के जाके पढ़कर आए, बाकायदा करंट सप्लाई, और वो जमाना था जब टेलीफोन दूसरे इलाकों में नहीं था, ये बाकायदा टेलीफोन लगाते हैं, बाकायदा वायर्स लाके मेरे दोस्तों मुकम्मल एक बस्ती इन्होंने बनाई, 5 साल में अमन कायम किया, और उसके बाद ये बनाए, जजेस बनाए, और उसके बाद कोर्ट्स बनाए, यानी 5 साल की हुकूमत मेरे दोस्तों लोग नहीं जानते, सारी दुनिया नहीं जानती, इनकी तारीख पढ़े नहीं, हम जानते नहीं, अगर पढ़े तो आंखों में आंसू आते हैं कि कैसे इन्होंने कायम किया और कैसे इन्होंने हुकूमत कायम की जबकि चारों तरफ दुश्मन है। तो 5 साल तक हुकूमत रही और उसके बाद हुआ है कि फ्रांस, स्पेन और ब्रिटिश जैसे बड़े बड़े ममालिक मिल गए और उन्हें डर होने लगा कि कहीं इस ममलकत को छोड़े तो दोबारा दौलतुल मुराबितीन का वाकया जिंदा ना हो जाए, दोबारा जो ख्वाब जो हमने देखा था और उसके बाद हमने उसे भुला दिया, कहीं वो ख्वाब तरवताजा हो ना जाए। फिर जमा होते हैं, फिर जमा होके सब प्रोग्राम बनाते हैं और 1920 पर 8 या फिर 20 पर 9 के आसपास ये तीनों मिलकर बैक वक्त इन लोगों पर हमला करते हैं। और हमला कैसे किया मेरे दोस्तों, बदतरीन तरीके से, सबसे पहले फ्रांस जो इस हुकूमत के सौत में था वहां से वो हमला करता है, और उसके बाद उसी वक्त में इधर से इटली वेस्ट कंट्रीज के जरिए से टूनिशिया से हमला करता है, उसके बाद इधर से ब्रिटिश उस वक्त का सबसे ज्यादा ताकतवर बहरी नेविगेशन फोर्स में सबसे बड़ा ताकतवर था, वो अपने नेविगेशन फोर्स इस्तेमाल करते हुए ये कासाब्लांका जिसे कहा जाता है वहां आकर अपनी मिलिट्री खड़ा कर देता है, यानी चारों तरफ से इस ममलकत को घेर लिया गया, और उसके बाद मिलिट्री आई मेरे दोस्तों जो 300 किलोमीटर तक कवर करती थी, ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइंस बनाए जो 300 किलोमीटर तक कवर करते, और 300 किलोमीटर तक कवर करते हुए लाखों की तादाद बैक वक्त इस ममलकत में दाखिल होती है मेरे दोस्तों, 300 किलोमीटर, और पूरी बस्ती की तादाद मेरे दोस्तों 5 लाख से ज्यादा नहीं है, पूरी बस्ती की तादाद से ज्यादा मिलिट्री है ना। अब इसमें लड़ने वाले कितने, 12,000 के आसपास यही लड़ने वाले हैं। और उसके बाद मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी ने मेरे दोस्तों ऐसा प्रोग्राम बनाया था 5 साल में, लोगों से कहते थे जिसकी उम्र 15 साल से 50 साल की हो, बीच में हो, 15 साल से लेके 50 साल के बीच में हो, ये आदमी कंपलसरी जरूरी लाजिमन मिलिट्री में खिदमत करेगा और 15 दिन मिलिट्री में खिदमत करेगा और 15 दिन सिविल सर्विस रहेगा, हुकूमत की खिदमत करेगा, हर आदमी को यही करना चाहिए। तो इसके जरिए से उसकी कमाई भी हो जाती थी और उसका ट्रेनिंग भी हो जाता था मेरे दोस्त। तो बड़े बेहतरीन अंदाज से, और काश्तकार को बुलाए, काश्तकारों से कहते थे कि आधा दिन मिलिट्री में काम करो, आधा दिन तुम्हारे मैदानों में काम करो,
इस तरीके से उनकी जो है कसम परसी की हालत भी दूर होती थी, कमी पेशी भी दूर होती थी, और हुकूमत के लिए जिन लोगों की जरूरत पड़ती थी वो भी पूरी हो जाती थी। मेरे दोस्तों बेहतरीन हुकूमत थी, अलबत्ता इसकी तफसील लिखी नहीं गई क्योंकि नई हुकूमत थी और जो भी लिखा गया बहुत कम था, वरना उसके अंदर आप तफसील में जाएंगे तो बहुत कुछ किया इन्होंने, बहुत कुछ किया, ऐसी मिसाल तारीख में बहुत कम मिलती है मेरे दोस्तों। बहरहाल 300 किलोमीटर हॉरिजॉन्टल लाइन पूरे मिलिट्री मेरे दोस्तों अचानक इस मुमलकत में दाखिल होती है, लेकिन ये जो मुजाहिदीन थे बर्बर कबीले के, इन लोगों ने ऐसी मुकावमत की, ऐसी लड़ाई लड़ी, तारीख में इसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। चारों तरफ से घेर लिए गए, उसके बावजूद लड़ रहे हैं, बहुत सारे ये अंग्रेजों को मारकर गिराए, फ्रेंच को मारकर गिराए, हस्पानी को मारकर गिराए, लेकिन जब ये लोग इतनी ताकत रह के भी थक गए, लड़ नहीं पा रहे, चारों तरफ से आ रहे हैं, इतनी बड़ी तादाद है, उसके बावजूद इन्हें भस्म नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसी सूरत में आखिरकार ये लोग फ्लाइट से बमबारी करना शुरू करते हैं। फ्लाइट से जब बमबारी शुरू किए, ऐसे बॉम्ब डाले मेरे दोस्तों जो जहरीले थे। आज भी कहा जाता है कि यहां के इलाके में कैंसर ज्यादा पाया जाता है, इस इलाके में आज भी मलीला और सब ये इलाके में आज भी मेरे दोस्तों कैंसर के पेशेंट ज्यादा है, और कहा जाता है उसकी वजह मेरे दोस्तों यही बम्स थे जो डाले गए, बम्स में इन्होंने जहर मिला के डाला, तो बच्चे ऐसे पैदा हुए, कोई पोलियो अटैक से पैदा होता, कोई हाथ के बगैर पैदा होता, कोई आंखों के बगैर पैदा होता, पैदाइशी बीमारियां बहुत हो गई थी। जब इन लोगों ने फ्लाइट से बमबारी की तो ये मुजाहिदीन मुकाबला नहीं कर पाए, तो मुसलसल बमबारी हुई तो कई मुजाहिदीन मर गए, और मोहम्मद बिन अब्दुल करीम खत्ताबी के साथ सिर्फ और सिर्फ 200 कौन रह गए थे, मुजाहिदीन रह गए थे, बाकी सब मार दिए गए। तो उसके बाद ये 200 लोगों को जमा करते हैं, जमा करके राय मशवरा करते हैं कि क्या किया जाए, अब ऐसी हालत है, क्या किया जाए, मजीद लड़े या फिर लड़कर खत्म हो जाए या फिर क्या किया जाए। तो वो 200 मुजाहिदीन ये राय दी कि अब मजीद लड़ेंगे तो कोई फायदा नहीं, आम शहरी मर रहे हैं, ये लोग बमबारी कर रहे हैं, किसी में फर्क नहीं करते, बॉम्ब डालते हैं तो लड़ने वालों पर नहीं डालते, डालते कहां है, आम शहरियों पर डालते हैं, मासूम बच्चे मर रहे हैं, औरतें मर रही हैं, तो ऐसी सूरत में अगर छोड़ा जाए तो पूरी बस्ती को मार देंगे, बेहतर यह है कि हम सरेंडर हो जाएं। तो ये राय मशवरा लेने के बाद ये फ्रेंच मिलिट्री के लिए सरेंडर हो जाते हैं, लेकिन शर्त लगाते हैं, पहली कंडीशन लगाते हैं कि बस्ती के शहरियों के साथ कुछ भी नहीं किया जाएगा, अमन अमान के साथ उन्हें रखा जाएगा, बस्ती में कोई फितने फसाद नहीं होंगे। नंबर दो, मैं और मेरे मुजाहिदीन को रिलीज कर दिया जाए, हम वादा करते हैं कि बाद में हथियार नहीं उठाएंगे, लड़ने के लिए नहीं खड़े होंगे, ये हमारा वादा है। मेरे दोस्तों बहुत सारे शर्त लिखे और फ्रेंच के मिलिट्री के बड़ों ने कहा कि हाँ हाँ मानते हैं, तुम जो भी कहोगे मानते हैं। बाकायदा खतो किताबत हुई, दस्तखत हो गई, दोनों ने अपने अपने शर्त को पा लिया। अब जैसे ही मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी सरेंडर हुए, उन्होंने हथियार डाल दी, तो अचानक मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी रफू चक्कर हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। इतना बड़ा मुजाहिद अचानक गायब हो जाता है, लोग तलाश करते हैं नहीं मालूम कहां। तो फ्रेंच के बड़ों ने बाकायदा मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी को वहां से उठाया, उठाकर 10,000 किलोमीटर दूर एक आइलैंड में जाके इन्हें डाल देते हैं मेरे दोस्तों। और ये वाकया है 1920/9 का, है ना, तो 1920/9 का वाकया है, 1920/9 या फिर 1920/8 में वो जजीरे में चले जाते हैं। जजीरा था, ये अंग्रेजों का तरीका था कि बड़ों को ये ऐसे ही अरस करते हैं, जजीरे बनाते और जजीरे में इनके जेल्स होते, वहां पर इंसानियत के खिलाफ हर काम किया जाता है, वहां पर ऐसे ऐसे काम करते हैं अगर कोई आदमी देख ले तो उसके बाद जिंदा बाकी ना रहे, ऐसा जुल्म ढाया जाता है मेरे दोस्तों। इंतहाई जुल्म की चोटियां पहाड़ियां इन लोगों पर तोड़ी जाती, ऐसे ही पुराना तरीका है। आज भी हम जानते हैं बहुत सारे ऐसे आइलैंड है, ग्वांटानामो, अबुल ग़रैब, ऐसे बहुत सारे आइलैंड्स बना रखे हैं, अमेरिका ने बना रखा है, जहां पर मुसलमानों को समट कर लेकर जाता है और जेल खानों की हवा उन्हें जो है दिखाई जाती है। ये कई सालों से 10-10, 15-15 सालों से मेरे दोस्तों रोशनी नहीं देखते, जब इन्हें रोशनी में लाया जाता है तो अंधे हो जाते हैं, क्योंकि बहुत मुद्दत के बाद इनके आंखों में रोशनी पड़ रही है। इस तरीके से अजियतें मसायब आलाम झेलते हैं मेरे दोस्तों मुसलमान। तो ये आइलैंड में लाकर इन्हें डाल दिया गया। अब ये आइलैंड में मेरे दोस्तों 20/1 साल रहे, कितने साल रहे, ऐसा अजीम मुजाहिद
जब इन्हें आइलैंड में लाया गया, अचानक लाया गया, ये समझते थे कि बाकायदा अब हम सरेंडर हो चुके हैं, अब बस्ती में अमन से रहेंगे और उसके बाद जो भी करना है बाद में करेंगे, सोच ही रहे थे मेरे दोस्तों ये फ्रेंच के खबीस लोगों ने, है ना। ये लोग जो कुरान के, ये लोगों ने अल्लाह के कलाम को बदला, अल्लाह ने जो हुक्म दिया उसे इन्होंने बदला, है ना। अल्लाह कहता है युहर्रिफून अल कलिमा मिन मौज़िए, ये ऐसे लोग हैं अल्लाह के आयतों को बदलते हैं, अल्लाह के अल्फाज को बदलते हैं, और ये ऐसे लोग हैं जब भी अल्लाह इन्हें माफ करता है तमर्रुद में उतर आते हैं, मुखालफत में उतर आते हैं, कुफर में उतर आते हैं, और जब अल्लाह इन पर अजाब लाता है तो ये बिदकते हैं, तड़पते हैं और अल्लाह के यहां कहते हैं कि अल्लाह हमें बचा ले। इस तरीके की कौम जब भी वादा करती है वादे की मुखालफत करती है, अल्लाह के साथ इनका माजरा है, तो मेरे दोस्तों मुसलमानों के साथ क्यों नहीं होगा। ये जब भी ये लोग वादा किए, जब भी किसी ट्रीटी को साइन करते हैं, सबसे पहले तोड़ते हैं मेरे दोस्तों। उसकी वजह यह है कि यहूदियों का अकीदा यह है कि ये जो भी वादा करें पूरा करें सिर्फ यहूदियों के साथ। अकीदा यह है यहूदियों का कि यहूदी इंसान सिर्फ उनको मानते हैं जो यहूदी है, जो गैर यहूदी है उसे ये इंसान मारने के लिए तैयार नहीं है, इंसान मानते नहीं। वजह यह कहते हैं कि यहूदी नहीं है, इसीलिए जो गैर यहूदी है उससे सूद लेना इनके लिए जायज है, उसे लूटना जायज है। और गैर यहूदी को मेरे दोस्तों ये हकीर नजर से देखते हैं, उसे इंसान मानते ही नहीं है, और सारी इंसानियत को मेरे दोस्तों ये चूजों की तरह देखते हैं, उनके सामने चूजे हैं ये अपने आप को सिर्फ इंसान मानते हैं। तो जब भी वादा करते हैं वादे की मुखालफत करते हैं। तो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी से इन्होंने वादा किया कि उन्हें बाकायदा अमन से रखेंगे, लेकिन जैसे ही दस्तखत हो गया, जैसे ही बातचीत हो गई, दूसरे दिन इन्हें किडनैप कर लिया जाता है मेरे दोस्तों, इन्हें उठा लिया जाता है, उठाकर एक आइलैंड में डाल दिया जाता है जहां वो 21 साल तक रहते हैं। शुरू के 11 साल बिल्कुल अंधेरी और तारीकी इलाकों में रखा गया इन्हें, इनसे किसी भी किस्म कोई बात करने के लिए भी नहीं आता, बिल्कुल ऐसी जगह डाल दिए जहां दुनिया के ताल्लुक से कुछ भी नहीं मालूम होता। तो 11 साल ना ये कोई न्यूज़पेपर पढ़ते थे, ना दुनिया की कोई खबर आती थी, बिल्कुल दुनिया से इन्हें काट दिया गया। 11 साल के बाद बाकायदा इन्हें दूसरे जरायद लाए गए, और ये जब पड़े तो ये आंखों में से आंसू आए, रोए, बोले कि इतना बदल गया। 11 साल तक मेरे दोस्तों इन्हें रख दिया गया, लेकिन अल्लाह का बंदा देखिए ये 21 साल इसने किसमें इस्तेमाल किया। अब कुछ भी नहीं कर सकते तो अल्लाह की इबादत कर सकते हैं, रोजाना कुरान खत्म कर रहे हैं, तहज्जुद पढ़ रहे हैं, नमाज की पाबंदी हो रही है, जिक्र अजकार हो रहे हैं, और उसके बाद हर किस्म की इबादतें कर रहे हैं, और 21 साल इबादत में मशगूल रहे। अगर कोई दूसरा आदमी होता इनकी जगह तो मेरे दोस्तों पागल हो जाता, कब का इसका जहन खत्म हो जाता। लेकिन ये मर्द मुजाहिद देखिए, अल्लाह पर इनका ईमान देखिए, तो इन्होंने 21 साल की इस उम्र को, 21 साल की इस मुद्दत को इन्होंने इबादत के लिए इस्तेमाल किया, इबादत में मुनहमिक हो गए, इबादत ही करते रहे। और जब ये इनके शुरू के 12 साल खत्म हो गए तो बाकायदा न्यूज़पेपर्स आने लगे, इनके खानदान के बाद अफराद को लाकर उधर छोड़ा गया, इनकी बेटियां आई, तो उसके बाद मजीद 10 साल उन्हें वहां रखा गया, मजीद 10 साल उन्हें वहां रखा गया। 1940 बरसात में मगरिब का एक नया बादशाह आया, तो वो बादशाह जो था फ्रेंच के खिलाफ बाज अल्फाज उसने कह दिया, तो उसे कंट्रोल करने के लिए, उसे डोमिनेट उसे करने के लिए वो चाहते थे कि मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी को इस्तेमाल करें, इसीलिए उन्होंने उन्हें जजीरे से निकाला। मकसद था कि फ्रांस पहुंचाए और वहां से इन्हें रखकर मगरिब के बादशाह से कहा जाए कि देखो हमारे पास मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी हैं, उन्हें चाहते हैं तो बात चीजों को मान लो। इन्हें रखकर ब्लैकमेल करने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए मेरे दोस्तों ये उस जजीरे से उन्हें निकाल कर लाते हैं, और अल्लाह का करना देखिए कि एक साले आदमी की नजर में पड़ते हैं, और मिस्र के बादशाह भी मदद के लिए आते हैं, तो मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी को बचा लिया जाता है। तो ये अजीम मुजाहिद इतना बड़ा काम किए, आखिरकार कैरो में रहे और उधर सारी दुनिया के लोग मुलाकात करने के लिए आए, और इस वक्त वियतनाम का बड़ा आया, और उसके बाद दूसरे इलाके के जहां ये मिलिट्री जुल्म कर रही थी, ब्रिटिश मिलिट्री, वहां के बड़े बाकायदा आके इनसे मुलाकात करते, और आप जैसे आपने सुना चीफ आरा आके इनसे मुलाकात किया और कहता था कि मैं आप ही की तालीम से उधर इनकलाब बर्पा कर रहा हूं, आप ही के तौर तरीके बचलकर वहां ईसाइयत के खिलाफ लड़ रहा हूं। तो ये बहुत ही बाबरकत जिंदगी रही। वापस आए, काहिरा में रहे एक मुद्दत तक रहे, और मकसद था कि वापस मगरिब चले जाएं, अपने इलाके में चले जाएं, अपनी बस्ती में रहें, लेकिन मेरे दोस्तों हालात साथ नहीं दिए,
वहां का भाषा बदल गया। उसके बाद वहां पर नया दस्तूर लाया गया जिसे पसंद नहीं किए, नया दस्तूर लाया गया जो बिल्कुल हस्पानियों के लिए लिखा गया था, मुसलमानों के लिए नहीं था। पर्दे पर रुकावट, आम मसाजिद पर रुकावट, फुलान चीज पर रुकावट, मगरिब इस्लामी मुल्क के अंदर इन चीज शुरूतों कैसे मान सकते थे? तो मोहम्मद अल खत्ताबी मिस्र में ठहर कर इनकी मुखालफत करते हैं, इसलिए मगरिब आ नहीं पाए और उसके बाद वहीं पर 1960 पर तीन में मेरे दोस्तों वफात हो जाते हैं, 1960 पर तीन में वफात हो जाते हैं और उन्हें वहां के एक मकबरा में जो सिर्फ शोहदा के लिए था वहां दफन करते हैं। अगरचे के शहीद नहीं हुए, ये इतना बड़ा काम किए कि सब मिस्री मिलिट्री इनके लिए खड़ी हो गई थी और इन्हें बाकायदा शोहदा के कब्रस्तान में दफन किया गया। ये थे मेरे दोस्तों मुख्तसर वाकयात मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी के, जो हमको जानना चाहिए। और भी बहुत सारी तफसीलें, बहुत सारी किताबें इनके ताल्लुक से लिखा गया, इनकी जंगी टैक्टिक्स के ताल्लुक से कैसे मैदान में लड़ते थे और उसके बाद इनके जहद और इनके तकवे के ताल्लुक से बहुत सारी बातें लिखी गई। इंशाल्लाह पर कभी मौका मिले तो हम इसमें तफसील से गुफ्तगु करेंगे। यहां मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल खत्ताबी के वाकयात खत्म होते हैं। अब हम चलेंगे सीधे रशिया। रशिया एक ऐसा मुल्क है जिसके ताल्लुक से हम जानते हैं सुपर पावर है, बहुत ही ताकतवर सुपर पावर है। वहां का एक जासूस, वहां एक इंटेलिजेंस सेंटर है, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, जिसका बड़ा, इसका नाम इंशाल्लाह मैं कल बताऊंगा, उसका बड़ा अचानक अपने चार कोलीग्स को लेकर प्रेस मीटिंग में बैठता है। बैठकर व्लादिमीर पुटिन है ना, जो रशिया का बड़ा है, पुटिन जिसे कहा जाता है, उसके खिलाफ स्टेटमेंट देता है और यह कहता है कि यह पुटिन ऐसा आदमी है, हालांकि ये बहुत बड़े पोस्ट में है, एफसीबी जिसे कहा जाता है, बहुत बड़े जासूसी अड्डे का बड़ा इलाका, वहां का ये बड़ा आदमी, बड़ा ऑफिसर, ये अपने साथ चार कोलीग्स को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के ये कहता है रशिया के अंदर कि पुटिन ऐसा जालिम है कि ये हुकूमत में आने के लिए 1909/8 में बमबारी की जिसमें 300 से ज्यादा लोग मर गए। बमबारी करने वाला कौन है? रशियन गवर्नमेंट है, पुटिन है। और जब बमबारी की गई 300 से ज्यादा लोग मार दिए गए। कितने लोग? 300 से ज्यादा लोग मार दिए गए। और ये तोहमत लगाई गई मेरे दोस्तों चेचनिया के मुसलमानों पर, कहा गया कि चेचनिया के टेररिस्ट हैं जिन्होंने बमबारी की है, तो चेचनिया के खिलाफ लड़ने के लिए मजबूत प्रेसिडेंट की जरूरत है, चेचनिया को दबाना चाहिए, वहां के मुसलमान टेररिस्ट हैं, उनकी ताकत को तोड़ना चाहिए, ऐसी वैसी बातें कह के इसने वोट बैंक जमा किए और उसके बाद 2000 में बाकायदा हुकूमत में आके बैठ गया। कौन? पुटिन। तो ये जासूस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठकर दो बड़ी बड़ी बातें बताई, एक के कैसे इसने बमबारी की और ये कैसा जालिम है, और उसके बाद ये मेरे दोस्तों जासूस, जिसका नाम मैं इंशाल्लाह कल बताऊंगा, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जैसे ही खत्म किया, रशियन गवर्नमेंट ने इन सबको अरेस्ट कर लिया और सबको अरेस्ट करके जेल में डाल दिया गया और सबको उनके ओहदों से दूर कर दिया गया। बड़े ओहदे, बहुत बड़ा ओहदा था, बड़े ओहदों से इन्हें हटा दिया जाता है। और उसके बाद ये साहब जो बहुत बड़े जासूस थे और जो है बहुत बड़े सिक्योरिटी ऑफिसर थे, इन्हें जेल में डाल दिया जाता है और एक मुद्दत के बाद जेल से इन्हें रिहा किया जाता है। और ये कहा जाता है कि रिहा इस बुनियाद पर किया गया कि तुम रशिया के बाहर नहीं जाओगे, रहोगे तो रशिया में रहोगे। और पूरे ओहदों से छीना लिया गया और इन्हें बिल्कुल एक रिमोट एरिया में जाके फेंक दिया गया। और समझती ये थी कि हुकूमत अभी कहीं पर भी नहीं जाएंगे, लेकिन अल्लाह का कहना देखिए कि ये साहब रशिया गवर्नमेंट के आंखों में धूल झोंक कर वहां से निकल के सीधे लंदन पहुंच जाते हैं और लंदन में एक मुद्दत तक रहते हैं। और लंदन में पहुंचकर ऐसे ऐसी बातों को उठाकर बताते हैं जिससे मालूम हो जाता है कि मुसलमानों को कैसे इस्तेमाल किया जाता है, मुसलमानों पर कैसे जुल्म किया जाता है। गलती कोई करता है तो तोहमत मुसलमानों पर लगाई जाती है, टेररिज्म कोई दूसरा करता है तो तोहमत बेचारे मुसलमानों पर लगाई जाती है, मुसलमानों को छेड़ा जाता है, जब वो छिड़कर लड़ते हैं तो इन पर टेररिज्म की तोहमत लगाई जाती है। पूरे वाकयात पेश करता है मेरे दोस्तों, वहां ये दो अजीम सीक्रेट्स पेश करता है, इंशाल्लाह मैं कल मेरी मजलिस बताऊंगा। और उसके बाद जैसे ही लंदन में इसने पूरी तफसील बता दी,
चंद दिनों के बाद इसे जहर देके इन्हें मार दिया जाता है, जहर देके इन्हें मार दिया जाता है, और मारने वाले यही पुतिन के लोग थे, मार दिया जाता है। और मरने से पहले ये साहब एक बहुत बड़ी चीज बताते हैं जिसे जानना हर आदमी के लिए जरूरी है। मैं इंशाल्लाह ये पूरी तफसील कल के मजलिस पे पेश करने की कोशिश करूंगा। अकुल कौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन व ख़ातिय़ा, फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहू अल-ग़फ़ूरुर रहीम।